रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर अफियत से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको क्रोनिक कैटरा ऑफ लंग्स के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। इन दोस्तों, क्रोनिक कैटरा ऑफ लंग्स जिसे हम फेफड़ों का दायमी नजला भी कहते हैं। इन दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि फेफड़ों का दायमी नजला क्या होता है, इसमें पेशेंट को कौन कौन से सिम्टम देखने को मिलते हैं और वो कौन सी रीजन होती है जिसकी वजह से जो इंसान के लंग्स होते हैं, जिसमें हवा की नालियां जिसे हम ब्रोंकाई कहते हैं, उसमें इन्फ्लामेशन और इन्फेक्शन हो जाता है और उसकी वजह से पेशेंट बहुत जल्दी बार बार जो है ना एक कफ की सिम्टम या फिर एक स्पूटम की एक्सपेक्टोरेशन जो है ना वो देखने को मिलती है। दोस्तों, ये तमाम इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, अगर किसी की कोई क्वेरी है या फिर अगर किसी ने कोई ट्रीटमेंट करवाना है तो वो नीचे मेरी ईमेल के ऊपर अपनी अलामत बताकर या फिर अपनी रिपोर्ट सेंड करके अपना ट्रीटमेंट करवा सकता है। दोस्तों, क्रोनिक कैटरा ऑफ लंग्स यानी दोस्तों ये एक ऐसी कंडीशन होती है, ऐसी हालत होती है जिसमें जो इंसान के लंग्स होते हैं उसमें जो हवा की नालियां होती हैं जिसमें ब्रोंकाई कहते हैं, उसमें इन्फेक्शन और इन्फ्लामेशन की वजह से वहां पे स्पूटम की एक्सपेक्टोरेशन जो है ना वो देखने को मिलती है। यानी दो हवा की नालियां होती हैं जिसे हम ब्रोंकाई कहते हैं, उसमें इन्फेक्शन और इन्फ्लामेशन की वजह से वहां पे बलगम की मकदार जो है ना वो जमा होती रहती है और दोस्तों इसकी वजह से पेशेंट को बार बार जो है ना वो बलगम निकालने की वजह से जो है ना एक खांसी का सिम्टम जो है ना वो देखने को मिलता है, एक कोराइजा का सिम्टम जो है ना वो देखने को मिलता है और उसके साथ पेशेंट को सांस या फिर एलर्जी के इश्यू जो है ना वो देखने को मिलते हैं। दोस्तों, अगर किसी इंसान को ये इश्यू चंद महीनों से लेकर चंद सालों तक है तो इस कंडीशन को क्रोनिक कैटरा ऑफ लंग्स कहते हैं, जिसे हम फेफड़ों का दायमी नजला भी कहते हैं। इन दोस्तों, तो अब मैं दोस्तों आपको इसकी रीजन के बारे में बताता हूँ कि वो कौन कौन सी रीजन होती है जो कि फेफड़ों के दायमी नजला में जो है ना वो पेशेंट, इसकी वजह से पेशेंट को ये चीज जो है ना वो देखने को मिलती है। तो दोस्तों, सबसे पहले ऐसे पेशेंट जिनको बार बार नजला जुकाम जो है ना वो हो जाता है तो उसकी वजह से पेशेंट को जो है ना क्रोनिक कैटरा ऑफ लंग्स का इश्यू जो है ना वो देखने को मिलता है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट रीजन जो पेशेंट को देखने को मिलती है वो होती है ऐसे पेशेंट जो बहुत ज्यादा स्मोकिंग करते हो या ऐसे बच्चे जो जिनके ऊपर बहुत जल्दी धुएं का असर जो ना वो हो जाता हो। तो दोस्तों, ऐसे बच्चों में या फिर ऐसे बड़ों में ये चीज जो ना वो देखने को मिलती है। और उसके बाद दोस्तों ऐसे पेशेंट जो किसी गर्द गुबार या फिर डस्ट एरिया के पास रहते हो, तो ऐसे लोगों में ये इशू जो ना वो बहुत ही आम देखने को मिलता है। और उसके बाद दोस्तों ऐसे पेशेंट जिनका इम्यून सिस्टम बहुत कमजोर हो और जैसे ही मौसम चेंज होता हो तो उनमें बहुत जल्दी जो है ना वो उसमें हसासी जो है ना वो देखने को मिलती हो, तो ऐसे बच्चों में भी ये चीज जो है ना बहुत ही आम जो है ना वो देखने को मिलती है। और उसके बाद दोस्तों ऐसे पेशेंट जो कि किसी पुरानी सांस की डिजीज में मुबतला हो, जिससे एलर्जी या फिर अस्थमा की कंडीशन में जो है ना वो ये चीज पेशेंट को देखने को मिलती है। और उसके बाद दोस्तों ऐसे बच्चे या फिर ऐसे बड़े जिनका इम्यून सिस्टम बहुत वीक हो तो ऐसे केस में ये चीज जो है ना पेशेंट को देखने को मिलती है। चंद पेक्यूलियर रीजन थी जो कि फेफड़ों के दायमी नजला में पेशेंट को देखने को मिलती है। तो अब मैं इसकी अलामत के बारे में बताता हूँ कि वो कौन कौन सी अलामत है जो कि क्रोनिक कैटरा ऑफ लंग्स में पेशेंट को देखने को मिलती है। सबसे पहली मोस्ट इंपॉर्टेंट अलामत पेशेंट को देखने को मिलती है वो होती है मुसलसल खांसी, जो कि सुबह के वक्त बहुत ज्यादा जो है ना वो देखने को मिलती है। यानी जिसमें पेशेंट जो होता है वो सुबह के वक्त बार बार जो है ना वो खांसी जो है ना वो करता है बलगम को निकालने के लिए, तो ये एक चीज पेशेंट को देखने को मिलती है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जो सिम्टम या अलामत पेशेंट को देखने को मिलती है वो होती है कि पेशेंट में जो स्पूटम की एक्सपेक्टोरेशन है, जो फॉर्मेशन है वो बहुत ज्यादा होती है और जो स्पूटम है उसमें एक पीलापन या फिर एक गाढ़ापन जो है ना वो देखने को मिलता है। और उसके बाद दोस्तों पेशेंट का चलते वक्त सांस जो है ना वो फूलता है और बात करते वक्त भी उसको एक सफोकेशन का एहसास जो है ना वो देखने को मिलता है। दोस्तों, पेशेंट जब भी बात करता है या फिर चलता है तो उसको चेस्ट में एक व्हीजिंग साउंड जो ना वो प्रोड्यूस होता है और उसके साथ एक खड़खड़ाहट जो ना वो देखने को मिलती है, एक चेस्ट में भारीपन जो ना वो देखने को मिलता है। और उसके बाद दोस्तों पेशेंट में वीकनेस और एक थकन जो ना वो देखने को मिलती है। और उसके साथ पेशेंट जब भी मौसम चेंज होता हो, सर्द मौसम होता हो, तो उसमें पेशेंट की जो अलामत है उसमें एक एग्रावेशन जो ना वो देखने को मिलती है। तो ये चंद एक क्लियर सिम्टम थे जो कि फेफड़ों के दायमी नजला में पेशेंट को देखने को मिलते हैं। तो अब मैं दोस्तों आपको इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन बताता हूँ जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से फेफड़ों के दायमी नजला में पेशेंट को रिकवर करती हैं। दोस्तों, इसमें सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन वो रिकवर करती है वो है एंटमटाट। दोस्तों, एंटमटाट
लंग्स की या फिर ब्रोंकाई में इन्फ्लामेशन की बहुत ही अहम मेडिसिन है, जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से, जो अगर आपको पुराना है या फिर अक्यूट लंग्स में इन्फ्लामेशन है, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन अंटमटाट बहुत अच्छा वर्क करती है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है मर्कसाल। दोस्तों मर्कसाल अंदरूनी जो म्यूकस मेम्ब्रेन होता है उसकी इन्फ्लामेशन की बहुत ही अहम मेडिसिन है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है नाइट्रोम्यूर। दोस्तों नाइट्रोम्यूर ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब इंसान का इम्यून सिस्टम कमजोर हो, तो उसकी वजह से पेशेंट को ये इश्यू देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये अगर किसी इंसान का इम्यून सिस्टम कमजोर हो, WBC को बढ़ाने के लिए ये होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही अच्छा वर्क करती है। दोस्तों इसके अलावा भी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि एज पर सिम्टम या फिर एज पर डायग्नोज के बाद रिकमेंड की जाती है, जो कि बहुत अच्छे तरीके से क्रोनिक कैटरा ऑफ लंग्स को जो है ना वो रिकवर करती है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी अब सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी दबाएं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।